आजकल सर्दी है और हर कोई नज़ला ज़ुकाम और खांसी का शिकार है। वालिदैन जब भी हमारे पास आते हैं उनके ज़हन में 2 सवाल ज़रूर होते हैं कि डॉक्टर साहब नेबुलाइज़ेशन कब करवानी चाहिए यानी कि नेब्स कब देनी चाहिए और बच्चों को स्टीम कब देनी चाहिए? इन दोनों के फ़ायदे क्या हैं? इन दोनों के नुकसानात क्या हैं? और इन दोनों का इस्तेमाल कब होना चाहिए? दोनों अलग चीज़ें हैं, लेकिन वालिदैन को इस चीज़ का अंदाज़ा नहीं हो पाता कि क्या चीज़ कब इस्तेमाल करनी चाहिए। देखने में तो दोनों से धुआँ निकलता है और लोग समझते हैं कि जब हम नेब्स करवाते हैं या स्टीम देते हैं, उससे फेफड़े ठीक हो रहे होते हैं, नाक खुल रहा होता है। लेकिन जैसे हम देखते हैं कि कार कार जो है उससे भी धुआँ निकलता है और नेबुलाइज़ेशन और स्टीम से भी धुआँ निकलता है। इन तमाम धुओं का जो है फ़र्क डिफ़रेंस है। इसी तरीके से जो हम नेबुलाइज़ेशन कर रहे होते हैं, उसका जो धुआँ होता है, उसके फ़ायदे अलग हैं और जो हम स्टीम दे रहे होते हैं, उसके फ़ायदे उस धुएँ के फ़ायदे अलग हैं। पहले हम बात करेंगे स्टीम के हवाले से। हमने अक्सर अपने बुजुर्गों से सुना है कि वो कहते हैं कि जब भी नज़ला ज़ुकाम खांसी हो तो स्टीम लगवा लो। स्टीम लगवाने से सर्दी कम हो जाएगी, सर्दी को ठीक करता है, कफ है, खांसी है उसको ठीक कर देगा और आपके जो अगर आपके जिस्म में बहुत ज़्यादा सर्दी बाहर क्योंकि सर्द मौसम की वजह से सर्दी लगती है तो उससे आपको अफाका होता है। लेकिन स्टीम क्या करता है? स्टीम में क्या होता है, पानी का इस्तेमाल होता है। जहाँ पे नेज़ल कंजेशन है, नाक बंद हो रहा है, ड्राइनेस हो रही है, खांसी जो है ना ड्राइनेस की वजह से खांसी आ रही है, वहाँ पे स्टीम आपको फ़ायदा देता है। उसमें क्या होता है, ये मॉइस्ट कर देता है, नाक को खोलता है, जो साइनसेस होती हैं उसमें जो सिक्रीशंस वगैरह होती हैं, जो फंसी हुई होती हैं सिक्रीशंस वगैरह उनको हल्का कर देता है, हल्का करके उसको निकाल देता है। और जो गले में कोई दर्द हो रहा होता है, इरिटेशन ठीक हो रही होती है, तो स्टीम उसको ठीक कर देती है। लेकिन स्टीम जो है वो अंदर तक नहीं जाती। ये आपके गले तक जाती है, आपके थ्रोट तक जाती है, फेरिंक्स और लेरिंक्स तक जाती है, लेकिन फेफड़ों तक पहुँचते-पहुँचते ये ठंडी हो चुकी होती है, यानी कि इसका कोई फ़ायदा नहीं हो पाता। अब स्टीम के फ़ायदे क्या हैं? देखिए, जो स्टीम का सबसे बड़ा फ़ायदा है कि बंद नाक को खोलता है। जो कफ गला ख़राब होने की वजह से, ड्राइनेस की वजह से आ रही होती है, वो ठीक हो जाती है। जो कंजेशन होती है, वो ठीक हो जाती है और जो सिक्रीशंस बहुत ज़्यादा फँसी हुई होती हैं, उनको पिघला देता है और वो निकाल देता है और वो जल्दी साफ़ हो जाती हैं और आपको साँस लेने में आसानी होती है। लेकिन इसके कुछ नुकसानात भी हैं, जिस तरह ये हीट है, ये बर्न कर सकता है, म्यूकोज़ा को डैमेज कर सकता है, फेफड़ों को एज़ सच कोई फ़ायदा नहीं पहुँचाता और जो बच्चे होते हैं, जब हम उनको स्टीम दे रहे होते हैं, ख़ास तौर पे 5 साल से छोटे बच्चे, उनको मना है स्टीम देना। उसकी वजह ये है कि वो क्योंकि सँभल नहीं पा रहे होते और अगर गर्म उबलता हुआ पानी उनको टच हो जाए, तो वो उसको जला जला देता है। इसीलिए हम 5 साल से छोटे बच्चों को मना करते हैं कि स्टीम ना दें। हाँ, अगर कोई स्टीमर है आपके पास, वो उससे दी जा सकती है, लेकिन बहरहाल जिस तरह हम देगची को गर्म करके स्टीम दे रहे होते हैं, वो 5 साल से छोटे बच्चों के लिए खुदा ना खास्ता किसी हादसे का बायस भी बन सकती है और सबसे अहम बात ये है कि फेफड़ों तक तो वैसे ही हवा नहीं जाती, तो जो फेफड़ों की इन्फेक्शन होती है, उसमें स्टीम का कोई रोल नहीं है। इसका रोल कहाँ तक है, इसका नाक, गले और थोड़ी बहुत हवा जो है लैरिंक्स या फेरिंक्स तक जाती है। शायद ही कोई ज़र्रे जो हैं वो ट्रेकिया तक पहुँच भी जाएँ, लेकिन बहरहाल क्योंकि वो ठंडे हो चुके होते हैं, तो इसलिए उनकी कोई एज़ सच अफ़ादियत नहीं होती। और अब नेबुलाइज़ेशन कब देनी चाहिए? देखिए, जो नेबुलाइज़ेशन है ये एक टारगेटेड थेरेपी है। यानी कि हम दवाई को प्रेशर के ज़रिए इस तरीके से ज़ोर से देते हैं कि उसके जो ज़र्रे होते हैं, जो छोटे-छोटे पार्टिकल्स होते हैं, वो आपके फेफड़े यानी कि ब्रोंकियाई और एल्वियोलाई तक चले जाते हैं, यानी कि फेफड़ों के एंड तक चले जाते हैं। यानी कि जहाँ आपके फेफड़ों को मसला-मसाइल आ रहे होते हैं, वो हम प्रेशर के ज़रिए छोटे-छोटे दवाई के ज़रात को ज़रों के ज़रिए वहाँ तक पहुँचा देते हैं। इसको एरोसोल थेरेपी कहते हैं और ये दवाई पार्टिकल्स वहाँ जाते हैं जहाँ हमें ज़रूरत होती है। उसकी एग्ज़ाम्पल मैं ऐसे दूँगा कि हम बहुत सारी अद्वियात ऐसे खाते हैं जैसे पैरासिटामोल या पैनाडोल होगी, जिससे हमें दर्द और बुखार भगाने के लिए। लेकिन ये क्योंकि जिगर पे जाके असर करती है, वहाँ नुकसान दे सकती है। लेकिन जो टारगेटेड थेरेपी है, हम स्पेसिफिकली एक टारगेट तक हमने पहुँचाना है, बाकी कहीं जिस्म के किसी हिस्से को ये नुकसान नहीं देगी। ये फेफड़े के सिर्फ़ उस हिस्से तक जाएगी जहाँ हमें ज़रूरत है, जहाँ हमें उस बीमारी को ठीक करना है, बाकी ये जिस्म पे कहीं नहीं देगी। इस वजह से ये जो टारगेटेड थेरेपी या नेबुलाइज़ेशन है, ये तमाम उम्र के लोगों के लिए महफूज़ है। यानी कि पहले महीने के बच्चे से लेके किसी भी बुज़ुर्ग तक अगर हम उसको टारगेटेड थेरेपी देना चाह रहे हैं नेबुलाइज़ेशन के ज़रिए, ये महफूज़ है तरीक़ाकार। लेकिन ऑब्वियसली ये एक अद्वियात है, इसका इस्तेमाल हमेशा डॉक्टर से पूछ के करना चाहिए क्योंकि वो अलामात के हिसाब से दवाई देंगे और कुछ अद्वियात जिसे हमने जो नेबुलाइज़ में हम कुछ दवाई वेंटोलिन वगैरह डालते हैं, तो उसमें ये देखना होता है कि क्या किसी बच्चे को या बड़े को दिल का मर्ज़ तो नहीं है। तो हमेशा ये जब भी आपने मेडिसिन्स यूज़ करनी है, चाहे उसका नुकसान जिस तरह मैंने कहा कि इतना नुकसान नहीं है, लेकिन वो ये देख के इस्तेमाल करना होता है कि आगे मरीज़ को क्या बीमारी है और वो आगे उसका क्या फ़ाक़ा होने वाला है। जिस तरह मैंने आपको बताया था कि स्टीम जो है वो नाक, गला और फेरिंक्स, लेरिंक्स तक जाती है। जो नेबुलाइज़ेशन है वो एल्वेओलाई, ब्रोंक्यूल्स और वहाँ तक जाके असर अपना दिखाती है। अब जिस तरीके से नेबुलाइज़ेशन का मैंने बताया कि ये एंड तक जाती है, ये अब हम उन बीमारियों में देते हैं जिसमें
एस्थमा यानी कि दमा हो, रिएक्टिव एयरवे डिजीज़ हो जिसमें सांस लेने में दुश्वारी हो रही हो, सांस तंगी से आ रहा हो, जिसमें फेफड़े इन्वॉल्व हों, ब्रोंकियोलाइटिस हो जाता है छोटे बच्चों को, और निमोनिया जो है उसकी कॉम्प्लिकेशंस वगैरह उसकी अलामात हो, तो डॉक्टर जी देखता है गड़े पड़ रहे हो आपके सीने पे, आपको लग रहा हो सांस लेने में दुश्वारी, तेज तेज सांस ले रहा हो, या जिस नॉस्ट्रिल्स हैं जिसे हम कहते हैं नासें वो फूल रही हो क्योंकि बच्चे को सांस लेने में दुश्वारी हो रही है, ये निशानियां होती हैं कि बच्चे को खुदा न खास्ता निमोनिया या ब्रोंकोलाइटिस हो रहा है। तो ये उन बीमारियों में नेबुलाइजेशन का बहुत अच्छा रोल है, और उसी पे ही डॉक्टर हजरात इसको रेकमेंड करते हैं। अब जो नेबुलाइजेशन के नुकसानात, ऑब्वियसली इसके लिए आपको मशीन लेनी पड़ेगी, मेडिसिन लेनी पड़ेगी, मशीन के खर्चे हैं, बिजली से चलती है, ऑब्वियसली ये कॉस्टली है, महंगी है, हर कोई इसको अपने घर में नहीं रख सकता। खुदा ना खास्ता कभी नेबुलाइजेशन नमोनिया या ब्रोंकोलाइटिस हुए और हॉस्पिटल में जाके अपने नेबुलाइज करवा लिए, तो हर बंदे को लेने की भी ज़रूरत नहीं है। लेकिन खुदा ना खास्ता किसी के घर में दमे का मरीज़ है, या रिएक्टिव एयरवे डिजीज़ का मरीज़ है, या बार-बार किसी वजह से उसकी छाती खराब होती है, तो बहरहाल आपको ये अपने घर में लाज़मी रखनी चाहिए। अब वालदैन के सवाल, इस सारी बहस सुनने के बाद वालदैन का एक ही सवाल होता है कि डॉक्टर साहब स्टीम कब देनी चाहिए और नेबुलाइज़ कब करना चाहिए? ऑब्वियसली नाक में कंजेशन है, नाक में दर्द है, गले में दर्द है, रेशा फँसा हुआ है और कफ वगैरह आ रही है, उसमें स्टीम का बहुत अच्छा रोल है, स्टीम दें। और नेबुलाइज़ेशन कब करें? जिस तरह मैंने बताया कि सांस लेने में तंगी आ रही है, सांस लेने में दुश्वारी आ रही है, सीने से खड़-खड़ की आवाज़ें आ रही हैं, सीटियों की आवाज़ आ रही है, तो उन अलामात के हिसाब से डॉक्टर आपको नेबुलाइजेशन के लिए दवाई रेकमेंड करेगा, क्योंकि पाकिस्तान में जिस तरह वेंटोलिन है, क्लेनिल कंपोजिटम है, एटम है, उस हिसाब से वो रेकमेंड करेगा कि किस दवाई की आपने नेबुलाइज इस बच्चे को करवानी है, उसको ज़रूरत किस चीज़ की है, तो वहाँ पे आपने नेबुलाइजेशन का रोल है। अब एक चीज़ मैं कहना चाहूँगा कि आपने हर कफ में ऑब्वियसली नेबुलाइज नहीं करवाना, और हर कोल्ड यानी कि नज़ले ज़ुकाम में आपने स्टीम नहीं देनी। स्टीम जो है वो एक वक्ती इलाज है, थोड़ा-सा अफ़ाक़ा दे देता है, सुकून दे देता है, सिक्रीशंस को ढीला कर दे के आपके जिस्म से निकलवाने में मदद देता है। जबकि जो नेबुलाइज़ है वो एक टारगेटेड थेरेपी है, जहाँ पे निमोनिया हो गया, ब्रोंकोलाइटिस हो गया, या फेफड़ों की बीमारी है, इन्फ्लेमेशन है, वहाँ पे ऑब्वियसली नेबुलाइज़ेशन का रोल है। तो मैं समझता हूँ कि आज की इस वीडियो से आपको ये समझने में ज़रूर मदद मिली होगी कि स्टीम कहाँ देनी है, भाप कहाँ देनी है और नेबुलाइज़ कहाँ करवाना है। और अगर आप लोग चाहते हैं कि इसका प्रॉपर देने का तरीका, नेबुलाइज़ करने का तरीका जानना चाहते हैं, तो कमेंट सेक्शन में लाज़मी बताइएगा। उस पे मैं इंशाल्लाह वीडियो ज़रूर बनाऊँगा, अगर आप लोग चाहते हैं कि मैं उस पे बनाऊँ। और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया या पहली बार आप इस चैनल पे आए हैं, तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। उसकी वजह ये है कि बच्चों की सेहत के हवाले से यहाँ पे अक्सर हम वक्तन-फ़वक्तन वीडियोज़ अपलोड करते रहते हैं, और आपके कोई भी सवालात हों बच्चों की सेहत, हम कोशिश करते हैं कि हर अपने जो क़ारीन हैं, उनकी सवालात के जवाब दिए जा सकें। क़ारीन नहीं, सॉरी, जो नाज़रीन हैं, उनकी सेहत से मुतल्लिक़ कोई भी अगर सवालात उनके ज़हन में हैं, तो उनके जवाबात हर किसी को देने की कोशिश करते हैं। बहुत शुक्रिया।